संजीवनी में आज बात होगी सुहागा और बड़ी इलायची के कमाल के नुस्खे की। इसे बता रही हैं विदिशा मध्य प्रदेश से बता रहे हैं अवध नारायण साहब। आज हम डोड़ा और सुहाग का उपयोग खांसी के लिए बता रहे हैं। ये 50 ग्राम सुहाग लिया हमने और ये गरम गरम तवे पर रख दिया और ये फूलेगा, पानी जैसा हो जाएगा। इसके बाद अच्छा सॉफ्ट होके फूल जाएगा। अब ये 50 ग्राम डोड़ा ले लिए और ये खूब गरम आंच में इसको ऊपर से जब काले हो जाएं तब तक इनको चलाना है, सेंकना है। अब इन दोनों को मिला के मिक्सी में अच्छे बारीक महीन पीसना है। ये देखिए ये पीस रहे हैं डोड़ा। सुहाग और डोड़ा दोनों कपड़छन कर लिए हैं, छन्नी से छान लिए हैं। अब आप लेना है और 1 चम्मच ये शहद लेना है। इन दोनों को लेके इनको मिला के इसे में और इनको सेवन करने से कैसी भी खांसी हो, आप कितनी दवाइयां खा चुके हो खांसी की, सूखी खांसी तो 100% ठीक ही हो जाएगी। क्या बात है अवध नारायण जी। स्वामी जी क्या ऐसे ऐसे रोज नुस्खे बताते हैं। हम तो टंकण भस्म बताते थे, उसमें कुल्हड़ी में फूकते थे सकोरे में डाल करके। उसने तो घर पे तवे में फुला दिया, एक बार लिक्विड होगा फिर फूल जाएगा। टंकण भस्म पहले छोटे बच्चों को चुटकी भर दे दिया करते थे शायद से। तो ये इसके साथ में चाहे हरड़ के साथ ले लो, चाहे सोंठ पीपल काली मिर्च, चाहे इसको त्रिकुटा के साथ ले लो या त्रिफला के साथ ले लो। ये कफ कोल्ड के लिए अप्रतिम औषधि। और इसको सिर में लगा लो, थोड़ा सा दही लगा करके, थोड़ा एलोवेरा या नीम के पत्ते आदि लगा करके, मुल्तानी मिट्टी लगा लो, तो इससे कंडीशनिंग भी हो जाती है और डेंड्रफ भी दूर हो जाता है। और ये और कर लो तो 100 साल तक बाल भी अच्छे रहेंगे, घने रहेंगे और बढ़े रहेंगे। जैसे मेरे बाल तो यहाँ पीछे कुल्ले तक पहुँचे, किसी किसी को तो एड़ी तक पहुँच जाते हैं, बढ़ते बढ़ते केशकांति और लगा लेते हैं। तो धन्यवाद। ऐसे ही संजीवनी बताते रहें, उपचार बताते रहें और समाचारों से पूरे देश को सजग भी करते रहें। सुबह भविष्यवाणी और योगवाणी से लेकर के रात को आज की बात तक। धन्यवाद इंडिया टीवी को। थैंक यू। प्रणाम स्वामी। बहुत धन्यवाद। बहुत बहुत शुक्रिया स्वामी जी।